इस्लाम जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शेर है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। मोहब्बत में झुकना कोई अजीब बात नहीं, कि मोहब्बत में झुकना कोई अजीब बात नहीं। चमकता सूरज भी तो ढल जाता है चांद के लिए। चमकता सूरज भी तो ढल जाता है शाम के लिए। तलब ये कि तुम मिल जाओ, इस्लाम जी कि तलब ये कि तुम मिल जाओ, हसरत ये है कि उम्र भर के लिए, उम्र भर के लिए।